بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين محترم خواتین حضرات بعد نماز وتر تعلیم القرآن کے سلسلے میں سورۃ الفاتحہ کی آیات پر گفتگو کا سلسلہ چل رہا ہے جس میں ہم اس کی دوسری آیت الحمدللہ رب العالمین کے لفظ رب پر جو اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک عظیم صفت ہے اور جس کا اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب ہدایت میں کثرت سے ذکر فرمایا ہے اس سلسلے میں ہم نبی عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ سے اور آپ پر نازل ہونے والی آیات کریمہ اور آپ کی سکھائی ہوئی دعاؤں میں بھی اس لفظ کا کس طرح استعمال ہوا ہے اس پر گفتگو کا سلسلہ اس وقت چل رہا ہے۔ پہلی تاریخ کے چاند کو دیکھنے کے لیے جو دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول اور معصور ہے اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ اس کا آخری ٹکڑا بھی وہی ہے، ربی و رب اللہ، اے چاند میرا اور تیرا رب اللہ ہے۔ نیا چاند دیکھنے کی جو دعا ہے کہ اللہ اس چاند کو ہمارے لیے سلامتی بنا، اور اس آخر میں جو الفاظ ہیں اس کے وہ یہی اسی لفظ کا وہاں استعمال ہوا ہے، چاند کو خطاب کر کے ربی و رب اللہ، میرا اور تیرا رب اللہ ہے۔ اصل میں یہ جو لفظ رب ہے، ربوبیت، پالنا، انسان اپنے تمام رشتوں میں سب سے زیادہ اپنی ماں سے قریب ہوتا ہے، کیونکہ اس دنیا میں آنے کے بعد اس کو سب سے پہلی جو پرورش والی گود ملتی ہے وہ ماں کی گود ہوتی ہے۔ نہ صرف یہ کہ پرورش ملتی ہے بلکہ اس کو ماں کے پاس ہی غذا بھی ملتی ہے۔ باپ کا جو حصہ ہوتا ہے وہ وسیع ہوتا ہے، یعنی وہ اس کی ماں کو کھلاتا پلاتا ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ مل کر باپ کے مرتبے کو ایک الگ مقام دیتی ہیں، لیکن ماں جو ہوتی ہے، اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے رب کی رحمت کا جو تصور بتایا وہ یہی ہے کہ تمہارا رب تم سے ان 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے جن کے درمیان ایک بچہ ہو۔ تو جتنا انسان کو اپنی ماں کی تکلیف، اس کے پیدائش کے وقت میں جو تکلیف اس نے جھیلی 9 مہینے پیٹ میں لے کر، پھر جس کا ذکر قرآن نے بھی کیا ہے، حملت ہو امہ کرہا، اس کی ماں اس کو اٹھائے پھرتی ہے بڑی تکلیف کے ساتھ، کرہا، ایسی چیز جو انسان کے نفس پر، اس کے دل دماغ پر گرا بھی گزرے مگر اس کو اٹھانے پہ وہ مجبور بھی ہو، لیکن یہ ماں ہوتی ہے کہ تکلیف کے ساتھ 9 مہینے اس بوجھ کو لے کر چلتی ہے۔ آدمی ایک بوجھ کو مسلسل گھنٹے 2 گھنٹے بھی سہار نہیں سکتا، یہ انسان کی ماں ہوتی ہے جو اپنی اولاد کو پیٹ میں رکھ کر 9 مہینے تک چلتی بھی ہے، بیٹھتی بھی ہے، سوتی بھی ہے، اس کو لے کر پھرتی ہے۔ اس لیے ذکر کیا اللہ نے اس کا، حملت ہو امہ کرہا۔ پھر ان سارے مراتب کو، درجوں کو پورا کرنے میں جتنا بھی وقت لگتا ہے
उसमें जो जो तकलीफें उसको जिस्मानी तौर से भी झेलनी पड़ती हैं वो पूरे सब्र और इस्तकलाल के साथ उसको झेलती है। फिर पैदाइश के वक्त तो वो गोया मौत के मुंह में खड़े होकर औलाद पैदा करती है। यही वजह है कि माँ की अजमत को 3 दर्जे फजीलत दे दी गई बाप पर। और ये माँ फिर इतना ही नहीं होता है कि 9 महीने लेकर फिरती है मौत के मुंह में जाकर जन्म देती है, बल्कि फिर बच्चे के अपने पैरों पर खड़े होने तक भी ये मुस्तकिल जद्दोजहद का शिकार रहती है। अब ये चीज़ इंसान जितना अपनी माँ के मामले में सोचेगा समझेगा ना, तो यही ख्यालात उसके, यही सोच उसको अपनी माँ की खिदमत के लिए तैयार कर देगी। अब इससे बढ़कर फिर दायरा होता है कि वो रब जिसने माँ को ये मकाम और ये एहसासात और जज्बात दिए, वो खुद कितना बड़ा परवरिश करिंदा है, वो कैसा परवरदिगार है। और फिर ये इंसानी माँ की ही बात नहीं है, जानवरों की माएँ भी अजीब इस मामले में कुदरत का नज़ारा दिखाती, जिनको अकल नहीं है, शऊर नहीं, बेज़बान बेअकल बेशऊर जानवर, उसकी मादा भी जो है ना अपने बच्चों के वास्ते कितनी हिसास होती है ये हम अच्छी तरह जानते हैं। हालांकि वो बेअकल है, बेशऊर है वो, और वो बस एक थोड़े से अरसे के लिए ही माँ अपने बच्चे को और बच्चा अपनी माँ को पहचानता है। इंसान की तरह किसी भी मखलूक के माँ बाप जो हैं वो आखिर उम्र तक नहीं पहचाने जाने जाते। इंसानी बच्चा बूढ़ा होने तक भी अपने माँ बाप के लिए बच्चा ही होता है और उसके माँ बाप उसके लिए माँ बाप होते हैं। तो ये चीज़ जितना हम अल्लाह ताला के बारे में समझेंगे, जिसका ज़िक्र मुख्तलिफ आयात में मुख्तलिफ तरीक़ों से किया गया है कि वो हमारी पैदाइश के लिए क्या क्या करता है, हमारी ज़िंदगी की बका के लिए वो क्या क्या देता है। इसीलिए क़ुरान ने अल्लाह के नेक बंदों की जो सिफात बयान की हैं उसको थोड़ा हम देख लें। ये सूरह आल इमरान का आखिरी रुकू है। إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ। यहाँ से बात शुरू होती है कि बिला शुबा आसमानों और ज़मीन की तख्लीक में और रात और दिन के उलट फेर में बड़ी निशानियाँ हैं अक्लमंदों के लिए। ये तवज्जो इसीलिए दिलाई जा रही है कि रबूबियत का हम एहसास करें कि वो रब किस तरह हमें पालता है, इस परवरिश के लिए कितना बड़ा निज़ाम वो चलाता है। बिला शुबा फी खल्क समावात वल्लर आसमानों और ज़मीन की तख्लीक में वख्तलाफिल लैल वन्नहार और रात और दिन की इस उलट फेर में आयात ज़रूर निशानियां हैं जिनके लिए ले उलिल अलबाब। अब वो कौन लोग हैं, वो अकल वाले लोग कौन हैं, अक्लमंद लोग कौन हैं। अल्लज़ीना वो लोग जो, अब यहाँ से बात समझो कि अक्ल वाले लोग कौन हैं। अल्लज़ीना वो लोग जो यज़कुरून अल्लाह को याद करते रहते हैं क़ियामन खड़ी हालत में भी वक़ूदन बैठे हुए भी व अला जुनूबिहिम और अपने पहलुओं पर करवटों पर, यानी जिस हालत में वो होते हैं ना, चाहे खड़े हों चल रहे हों बैठे हुए हों या लेट कर आराम कर रहे हों, वो अल्लाह की याद में मसरूफ़ रहते हैं। ये अक्ल वाले लोग हैं। वह यतफक्करूना फ़ी खल्क़ समावात वल्अर्ध और अल्लाह की इस आसमान और ज़मीन की तख्लीक में वो गौर व फ़िक्र करते हैं। उसके बाद उनकी ज़बान से क्या निकलता है, रब्बना ए हमारे रब,
ऐ हमारे परवरदिगार, मा खलकता हाजा बातिला, ये सब तूने अबस बेकार झूठ नहीं पैदा किया है। देखो बात किधर जा रही है, ये लफ्ज़ किधर किधर घुमाता है, ये सिफत अल्लाह की इंसान को कहाँ कहाँ पहुँचा रही है। रब्बना, ऐ हमारे पालने वाले, ऐ हमारे परवरदिगार, ऐ हमारे रब, मा खलकता हाजा बातिला, तूने ये सब बातिल नहीं पैदा किया है, झूठ अबस और बेकार नहीं पैदा किया है। इन्नक रब्बना मा खलकता हाजा बातिला सुबहानक, तेरी ज़ात तो इन अयूब से पाक है कि तू कोई काम बग़ैर किसी हिकमत के, बग़ैर किसी मकसद के कर। तेरा हर काम हिकमत से लबरेज, तेरी हर बात इल्म से लबरेज, तेरा हर फैसला अदल से मामूर। तू हर चीज़ में, हर तख्लीक में, हर मामले में, हर किस्म की कमज़ोरी नुक्स और ऐब से बिल्कुल पाक मुनज़्ज़ा। सुभानक फ़कीना अज़ाबन्नार, मकसद सामने ला लिया, बस बचा ले हमको आँख के अजाब से। रब की पहचान हुई तख्लीक कायनात की निशानियों के ज़रिए, अब पहचान हुई तो उस रब से मांगना क्या है सबसे बड़ी, इसीलिए सबसे बड़ी दुआ क्या करार दी गई, रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार, वो दुआ भी इसी लफ्ज़ से शुरू हो रही। तवाफ़ के दरमियान कोई ख़ास दुआ मनकुल और मासूर नहीं है, मगर इस दुआ का जिक्र मिलता है, और ख़ुसूसन हजर अस्वद और रुकन यमानी के दरमियान। इस दुआ को पढ़ो, ऐ हमारे पालनार, ऐ हमारे परवरदिगार, रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना, हमको दुनिया में भी भलाइयाँ और खैर अता फरमा, व फिल आखिरति हसना, और आखिरत में भी हमें भलाइयाँ अता कर, व क़िना अज़ाबन्नार, और हमको आग के अजाब से बचा ले, यही सबसे बड़ी कामयाबी है ना। फमन ज़ुज़िया अनिन नारी व उदखिलल जन्ना फ़क़द फाज़, साफ ऐलान हो रहा है। अक्लमंद कौन है, कामयाब कौन है, देख लो, जो आग से बचा लिया गया, जन्नत में दाखिल कर दिया गया, कामयाब हो गया। यहाँ पर देखो दुआ में किस तरह से फिर दुआ शुरू हो रही है। अब रब को पहचानने के बाद क्या होता है, रब्बना इन्नका मन तुदखिलिन नारा फ़कद अख्ज़ैता, ऐ हमारे पालनहार, आग से बचाने की हम दुआ क्यों कर रहे हैं, इन्नका मन तुदखिलिन नार, क्योंकि बिला शुबा तूने जिसको इस आग में दाखिल किया वो ख़ार हुआ, वो जलील हुआ। वमालिस ज़ालिमीन मिन अंसार, और फिर जलील तो हुआ, फिर ज़ालिम करार पाया, और ज़ालिम भी ऐसा कि कोई मददगार भी नहीं। देखो दुआओं में भी किस तरह से लफ्ज़ को लफ्ज़ की तकरार है, रब्बना इन्ना समेना मुनादी युनादी लिल ईमान, ऐ हमारे परवरदिगार, हमने सुना एक मुनादी को, मुनादी करते हुए एक मौलिन को, एक ऐलान करने वाले को ऐलान करते हुए कि ईमान लाओ, अन आमिनु बिरब्बिकुम, अब तुम अपने रब पर ईमान लाओ, कि तुम ईमान लाओ अपने परवरदिगार पर, फामन्ना, तो हम ईमान ले आए। देखो कैसी चल रही है तरतीब, हम ईमान ले आए, रब्बना फ़ग़फ़िर लना, तो आए हमारे रब, हमने ऐलान सुना कि अपने रब पर ईमान लाओ, हम ईमान लाए रब तुझ पर, ऐ रब्बना, तो ऐ हमारे रब, फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना, हमारे गुनाहों को बख्श दे। एहसास भी तो होना आदमी को, किससे मांग रहा है, क्या मांग रहा है, जिससे मांग रहा है उसकी शान, उसकी अजमत क्या है। वजह रब्बी का जुल जलाल वलिक, तेरे रब की ज़ात बाबरकत जो साहेब जलाल अजमत, कुल शहीन हालिकुन इल्ला वजह, हर चीज़ हलाक हो जाने वाली है उसकी ज़ात के से। तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, बहुत बाबरकत है वो जिसके हाथ में पूरी कायनात की सल्तनत। रब की पहचान तो
जिससे मांगा जा रहा है वो है क्या, कौन है, उसकी ताकत क्या है, उसकी अजमत क्या है, उसके अख्तियार क्या क्या है। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यातिना, और हमारी बुराइयों को नेकियों से बदल दे। व तवफ़ना माल अबरार, ये दुआ का तो ख़ास हुक्म है, और हमें मौत दे नेकों के साथ, या हमें उठा नेकों के साथ, हुस्न ख़ातिमा की दुआ का हुक्म दिया गया है। रब्बना व आतिना मा वअतना अला रसुलिक, और ऐ हमारे परवरदिगार अता कर हमको वो सब वादे जो तूने हमारे रसूल से, अपने रसूल से हमारे लिए किए हैं। वला तुखज़िना यौमल क़ियामा, और हमको क़यामत के दिन रसवा मत करना। इन्नका ला तुखलिफुल मियाद, बेशक तू तो अपने वादे के ख़िलाफ़ करता नहीं है। फिर अल्लाह ने बशारत सुना दी, फस्तजाबा लहुम रब्बुहुम, तो सुन ली अल्लाह ने पुकार, सुन ली उनके रब ने उनकी पुकार, और ऐलान किया कि अन्नी लाउजी व अमला आमिलिन मिनकुम, मैं तुम में से किसी भी के किसी के भी अमल को ज़ाय करने वाला नहीं हूँ। मिन ज़करिन औ उनसा, चाहे कोई मर्द हो चाहे कोई औरत हो, बादुकुम मिन बाद, तुम एक दूसरे ही से हो। फिर अल्लाह ताला ने उन बंदों की नेक अमाल की मदा सराई करते हुए कि जो लोग हिजरत करे, जिन्होंने जो घरों से निकाले गए, जो मेरे रास्ते में मारे गए सताए गए, मैं ज़रूर उनकी बुराइयां उनसे दूर करूंगा, उनको जन्नत में दाखिल करूंगा जिसके नीचे नहरें बहती हैं। सवाबम मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह के पास का बदला है। वल्लाहु इंदहु हुस्नुस सवाब, और अल्लाह ही के पास बेहतरीन सवाब है। और उसके बाद जो नसीहत है वो क्या है नबी के वास्ते से, ला यगुर्रन्नका तकल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद, काफिरों की शान शौकत चमक दमक चलत फिरत से धोखा मत खाना। आज ये उम्मत धोखा खा चुकी है, इसी धोखे में मुब्तला है आज इस उम्मत के अवाम भी और हुक्मरान, और कामयाबी का वो मेयार जो किताब व सुन्नत में पेश किया गया है वो नज़रों से ओझल हो गया हुआ है, और वो मेयार आँखों के सामने बसा हुआ है जो यहूद व नसारा का दिया हुआ है, दुनिया परस्तों का मुशरिकों का दिया हुआ है। ला यगुर्रन्नका, धोखा मत खाना। क्या कहा अल्लामा ने, ये वो मताए गुरूर, किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, फरेब सूद जिया, ला इलाहा इल्लल्लाह। बहुत गहरा शेर है ये भी अल्लामा, इसी से माखूज़ है वो, अमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया कुछ नहीं है सिवाय धोखे का सामान है। किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, फरेब सूद जी, सब धोखा फरेब, नफ़ा नुकसान के चक्कर हैं बाकी कुछ है। ला यगुर्रन्नका तकल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद, मताउन क़लील, और थोड़ी सी मता है मामूली चीज़, फिर सुम्मा मावाहुम जहन्नम, उसके बाद तो इनका ठिकाना जहन्नम है, और वो बहुत बदतरीन ठिकाना है। वो भी सल मिहाद, हाँ जो लोग तकवा इख्तियार करेंगे, किसका, लाकिनिल लज़ीना तकव रब्बहुम, जो लोग अपने रब का तकवा इख्तियार करेंगे उनके लिए जन बाग हैं जिसके नीचे नहरें बहती हैं, उसमें हमेशा रहेंगे। नुज़ुलम मिन इंदिल्लाह, ये है उनके लिए अल्लाह के पास मेहमानी। वमा इंदल्लाह खैरुल लिल अबरार, और जो अल्लाह के पास है वही नेकों के लिए सबसे बेहतर है। और फिर अहले किताब की अल्लाह ताला ने तारीफ़ की है, खुसूसन नसारा की, कि नसारा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त और बेसत के वक्त मौजूद थे असल दीन पर सच्चे नसारा, उनकी अल्लाह ताला ने तारीफ़ फरमाई है।
कि ये वो लोग हैं जो कुरान को सुनकर रो देते हैं। ये सातवां पारा जो शुरू होता है उनकी तारीफ से शुरू होता है यहाँ से। वैज़ा समीउ मा उन्ज़िला इला रसूल तरा आयुनहुम तफीदु मिनद दमि मिम्मा अरफु मिनल हक़। देखो अल्लाह के दीन और हक पर जो भी कायम रहा ना उसको अल्लाह ने हिदायत से महरूम नहीं किया। यह हमसे पहले जो उम्मत गुजरी बनी इसराइल, इनके दो गिरोह यहूद और नसारा, यहूदी और ईसाई। यहूद तो पूरी तरह अल्लाह के गज़ब में घिर कर रह गए, लानत हो गई इन पर। फबाउ बेग़ज़ब मिनल ग़ज़ब, गज़ब पर गज़ब कमाते रहे। लेकिन नसारा के अंदर एक अच्छी खासी तादाद भी नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत तक असल दीन पर जमी रही। उनके रहबान, उनके क़िस्सीसीन उल्मा रब्बानीयीन, वो असल दीन पर रहे, लोगों को असल दीन की तालीम भी देते रहे। उन्होंने कितमाने हक का जुर्म नहीं किया, हक को लोगों से उन्होंने छुपाने का जुर्म नहीं किया, जो यहूद के उल्मा की पहचान थी वो उन्होंने नहीं किया। इस वजह से अल्लाह ने उनको तौफीक दी। और जब सुना इन्होंने वो कलाम जो नाजिल किया गया रसूल की तरफ, तो देखता है कि उनकी आँखों से आंसू बहते हैं उस चीज़ के सबक कि जो हक उन्होंने पहचाना है। और फिर वो क्या पुकारते हैं, यकुलूना रब्बना आमन्ना फक्तुबना मा शाहिदे, ऐ हमारे परवरदिगार हम ईमान ले आए, हमको भी गवाहों में लिख ले, यानी रसूल पर भी हम ईमान ले आए। तो ये देखो किस तरह से अल्लाह ताला ने अपनी किताब हिदायत में अपने बंदों के लिए ईमान के यकीन के इस्तेहकाम का कितना सामान रखा हुआ है, दुआएं सिखाई भी। और ये दुआएं वो हैं जो शर्फ़ कबूल बख्श चुकी हैं। जितनी दुआएं आई ना अब तक, ये सब दुआएं अल्लाह के यहाँ पर मुस्तनद मानी जा चुकी, कबूल की जा चुकी। अब जो अपने रब को सच्चे दिल से रब मानकर मुतमईन होकर इस्तेकामत के साथ जम जाएगा, वो अगर इन अल्फाज को दोहराएगा, कबूल होना ही होना इंशाअल्लाह। कल और फिर अहम तरीन एक रुकू जो है वो सूरह बकरा का आखिरी रुकू, उसके अंदर भी इस लफ्ज़ की तकरार और फिर उसका जो पस मंज़र है ना, उस पर इंशाअल्लाह हम गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह ताला हमें अपनी इस किताब हिदायत और अपने इस कलाम हक से अपने दिलों के अंदर उस तासीर को जज्ब करने की तौफीक बख्शे जो उसने अपने इस कलाम के अंदर अपने अहले हक बंदों के लिए रखी हुई है। ये हमारी एक बदकिस्मती है, हमारे गफलत है, हमारे दिलों की सख्ती है। इस कलाम की तासीर आज भी ऐसी है कि बहुत से गैर मुस्लिम जब इसको सुनते हैं ना, उनकी आंखों से आंसू रवा हो जाते हैं। एक हमारे दिल क्यों इतने सख्त हो गए अल्लाह जाने, कि हम पर कोई ऐसी कैफियत तारी नहीं होती। कई नौ मुस्लिमों को हमने देखा है कि वो अल्लाह के कलाम को सुनते सुनते अचानक ही रो पड़ते हैं, समझ में उनके कुछ नहीं आया, बस कलाम की तासीर। लव अंज़लना हाज़ल क़ुरान अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशियन मुतसद्दियन मिन ख़शयतिल्लाह, कितना भारी कलाम के पहाड़ दब जाए इसके बोझ से और फट जाए अल्लाह के खौफ से, हम पर क्यों पता नहीं इसका असर हो। अल्लाह हमको इस कलाम की तासीर से मुतासिर होने की कैफियत अता कर दे बस।